एक दुबला पतला और सहमा हुआ गवाह अदालत में कटघरे में खड़ा था। वकील उस पर तेजी से सवालों की बौछार कर रहा था। वकील ने तीखे स्वर में पूछा, तुम शादीशुदा हो? गवाह ने धीरे से कहा, जी हाँ। वकील फिर गरजा, किससे की है शादी? गवाह बोला, एक इंसान से। वकील ने आंखें तरेड़ते हुए कहा, बिल्कुल, इंसान से ही करोगे, लेकिन कौन इंसान? मर्द या औरत? गवाह ने बड़ी मासूमियत से जवाब दिया, औरत से साहब। वकील ने फिर व्यंग्य से कहा, अरे कोई मर्द भी मर्द से शादी करता है क्या? गवाह ने बिना झिझक जवाब दिया, जी करता है साहब, मेरे जीजा जी ने की है।